यदि आपको गले में कफ़ की प्रॉब्लम हो गई है और बहुत पुरानी कफ़ की प्रॉब्लम है तो आप होम्योपैथिक सिरप अल्फ़ा कॉफ सिरप ले सकते हैं। और बच्चों में 1-1 चम्मच सुबह शाम और एडल्ट में 2-2 चम्मच सुबह शाम आप 15 दिन तक दें। आप देखेंगे आपकी कफ़ में काफ़ी आराम होगा। कॉफएट सिरप बहुत अच्छी सिरप है, होम्योपैथिक सिरप है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं पड़ते हैं और ये लीवर और किडनी पे भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं डालती। होम्योपैथिक दवाइयाँ बहुत सेफ़ होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं जो कि कफ़ के लिए बहुत अच्छी दवाई है। थैंक यू।